बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में एक किसान रहता था। किसान का नाम था हरिदास। वह एक मेहनती और ईमानदार व्यक्ति था, परंतु उसकी एक आदत थी जो उसके जीवन में कई कठिनाइयां पैदा कर रही थी। वह हर काम को कल पर टाल देता था। हरिदास का खेत बहुत बड़ा था और उसमें वह कई प्रकार की फसलें उगाता था, लेकिन उसकी यह आदत कि कल कर लेंगे उसे हमेशा परेशानी में डाल देती थी। उसकी पत्नी ललिता हर रोज उसे याद दिलाती थी, फसल काटने का समय आ गया है, आज ही काट लो वरना नुकसान हो जाएगा। हरिदास हमेशा जवाब देता, अरे ललिता, कल कर लेंगे, आज तो आराम कर लेते हैं, कल जरूर कर लेंगे। इस तरह दिन बीतते गए और फसल पककर तैयार हो गई। एक दिन आसमान में बादल घिर आए और भारी बारिश की संभावना दिखने लगी। ललिता ने फिर से चेतावनी दी, अगर आज तुमने फसल नहीं काटी तो बारिश सब बर्बाद कर देगी। पर हरिदास ने फिर से कहा, कल कर लेंगे, आज तो बादल ही हैं, बारिश नहीं होगी। अगले दिन सुबह होते ही भारी बारिश शुरू हो गई। खेत की पूरी फसल बर्बाद हो गई। हरिदास परेशान होकर खेत की ओर भागा, पर अब कुछ नहीं हो सकता था। उसने अपना सिर पकड़ लिया और पश्चाताप किया, काश मैंने कल ही फसल काट ली होती। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। गांव के पास एक पहाड़ था जिस पर एक साधु महाराज रहते थे। हरिदास को जब कोई हल नहीं मिला तो वह साधु के पास गया और उनसे अपनी समस्या बताई। साधु ने उसे ध्यान से सुना और फिर बोले, समय का महत्व समझना सबसे बड़ा ज्ञान है। अगर तुम हर काम समय पर करोगे तो कभी पछताना नहीं पड़ेगा। हरिदास ने साधु की बातों को गंभीरता से लिया और उसी दिन से उसने निर्णय किया कि वह अब कभी भी काम को टालेंगे नहीं। साधु ने उसे एक और महत्वपूर्ण सीख दी, हर दिन की शुरुआत नए जोश और लगन के साथ करो। कल का इंतजार मत करो, जो करना है आज ही कर लो। हरिदास ने अपने जीवन में यह सीख उतार ली। अब वह हर काम को सही समय पर करता था। धीरे धीरे उसकी फसलें भी अच्छी होने लगी और उसकी मेहनत रंग लाने लगी। गांव के लोग भी उसकी नई आदत की तारीफ करने लगे। कुछ महीनों बाद गांव में फिर से बारिश होने लगी, पर इस बार हरिदास पहले से तैयार था। उसने अपनी फसल समय पर काट ली थी और अब वह बिना किसी चिंता के अपनी मेहनत का फल देख रहा था। एक दिन गांव के मुखिया ने हरिदास से पूछा, तुम्हारे जीवन में यह बदलाव कैसे आया? हरिदास ने मुस्कुराते हुए कहा, समय का सही उपयोग